मध्य प्रदेश पर ओडिशा बरगड़ सहरु 130 बोतल कफ सिरप जबत होईची कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप जबत होईची तेबे भटली अंचल कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप जबत कला भुवनेश्वर एक स्वतंत्र टीम बरगड़ सहर निगमानंद बिहार एक डिस्ट्रीब्यूटर ठारू जबत होईची कोल्ड ड्रिंक भुवनेश्वर स्थित ड्रग्स कंट्रोलर निर्देश में यह चढ़ऊ होता तमिलनाडु बरगड़ सहर को कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप आसीथिबा सूचना मिली जबत 130 बोतल कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप मध्यरु 4 बोतल कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप परीक्षा ପାଇଁ पठाଯିବ अन्य 126 बोतल कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप कोर्टे प्रड्यूस कराजिबो बोली असिस्टेंट ड्रग्स कंट्रोलर डॉक्टर सुदर्शन विश्वाल सूचना देइछन्ति। कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप सेवन करी मध्यप्रदेश में 11 रु अधिक शिशु मृत्यु नहीं अभियोग होता 4 वर्षर कम बयसर शिशु को कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप सेवन करने बारण करिसेंति सरकार। कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप मध्य प्रदेश में किसी डेथ कर चिल्ड्रेन मान को से कफ सिरप ये जगह को सप्लाई होता आम कम्प्लीटली से स्टॉक गुड़ा सीज कलु सीज कर लेखा लेखि चली कोर्ट में प्रड्यूस कर गोटे जगार आसला कौन मार्केट को जाइनी गोटे जगार इंटैक्ट थिला आम से जगार इमिडिएटली सीजर कर जगह से जाइनी स्टॉक 130 बोतल आसला आम 4टा सैंपल कलु आ 126 आम सीजर कर मैन्युफैक्चरर पाखु सीधा बरगड़ ही आसला।